औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद आटो इस्लामाबाद से आज की वीडियो है। होंडा सिविक 2016 मॉडल से लेकर 20 मॉडल तक तकरीबन ये गाड़ी एक ही उस पर आती है। आज की जो वीडियो है वो इसके बेल्ट चेंज करने पे, यानी कि जो जनरेटर एसी का और वाटर पम्प का बेल्ट है उसके चेंज करने पे। इसमें जो बेल्ट है ये आवाज़ करता है और इस गाड़ियों में अक्सर इनके एडजस्टर और बेल्ट जब आवाज़ कर लें तो कोशिश किया करें कि बेल्ट इसमें जेन्युइन डाला करें और इसका एडजस्टर भी जो है वो जेन्युइन डाला करें। ये लोकेशन है इसकी बेल्ट की, जनरेटर का, वाटर पम्प का, एसी का और मेन पुली पे सारा ये इसका मेन एक बेल्ट होता है। तो मैं आपको अभी इसका ये जो बेल्ट जेन्युइन बेल्ट होता है वो भी दिखाता हूँ जो इसमें डालना होता है। ये वीडियो बनाने का एक तो साथ ये मकसद है कि ये बेल्ट है इसमें, ठीक है। ये होंडा का जेन्युइन बेल्ट है, तकरीबन 8000 के राउंड अबाउट बेल्ट मिल जाता है। ये इसमें जेन्युइन बेल्ट आता है। यहाँ पे पिंडी में तो मैं वकार ऑटो से मंगवा लेता हूँ। ये बेल्ट डालने की वीडियो में जो मैं बता रहा था कि अक्सर जो छोटे बच्चे होते हैं काम से सीखते हैं वो करते हैं, इस बेल्ट को देख के परेशान हो जाते हैं कि ये बेल्ट डालना किस तरह है। तो ये उनके लिए है। इस बेल्ट में कोशिश किया करें कि गाड़ी में जेन्युइन बेल्ट डाला करें। ये जेन्युइन बेल्ट डाला करें। अगर इसमें आप बांडो का या लोकल बेल्ट डालेंगे वो कभी भी सेटिंग नहीं पकड़ता, उसमें आवाज़ रह जाती है। तो ये गाड़ी अभी मैं स्टार्ट खड़ी है तो गाड़ी को बंद करके ये वाला बेल्ट डालूँगा। और इस बेल्ट की वीडियो असल में आपके साथ जो शेयर करनी थी सिर्फ जेन्युइन बेल्ट की वजह पे कि इसमें और बेल्ट जो हैं वो कामयाब नहीं है। आप जेन्युइन बेल्ट डाला करें। जेन्युइन बेल्ट की लाइफ भी बहुत होती है और उसमें जो साउंड है साउंड बड़ा बेहतरीन सेट आ जाता है। लेकिन इसका अगर एडजस्टर कमज़ोर हो, जो बेल्ट वाला एडजस्टर होता है जिस पे वो बेरिंग बना होता है, अगर वो कमज़ोर हो तो ये बेल्ट उसमें थोड़ी सी फिर भी आवाज़ आती है। तो खाली अगर बेल्ट चेंज करना हो तो आप जेन्युइन बेल्ट डाल दिया करें, अगर उसमें आवाज़ हो तो दोनों चीज़ें डाल दिया करें। एडजस्टर भी आप जेन्युइन डाला करें और बेल्ट भी जेन्युइन डाला करें। मलेशिया का या चाइना का एडजस्टर वो तकरीबन महीने डेढ़ बाद आवाज़ कर देता है। तो अभी मैं अब गाड़ी को बंद करके इसमें इसका बेल्ट डालता हूँ और बेल्ट इसको चेंज करता हूँ। गाड़ी को हम कर लेते हैं बंद यहाँ पे। और इसमें अभी ये बेल्ट पहले निकालते हैं। ये देखें 19 नंबर की चाबी डालनी पड़ती है ऊपर। हमने इसको पाना डाल के थोड़ा सा इसके एडजस्टर को पुश करके पकड़ना है। इस पर ज़्यादा ज़ोर नहीं, पुश करके पकड़ेंगे ये ऑटोमेटिकली अपनी रिटर्न करेगा अपने उसको शॉक्स को। ये बेल्ट हम बाहर निकाल लेते हैं और बेल्ट मैं आपको दिखा देता हूँ कि बेल्ट की जो पोजीशन होगी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका जो इंजन गाड़ी में फिट है इस वजह से वीडियो सही नहीं बन सकती, लेकिन यह है कि चले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि इसको इस तरीके से बेल्ट चेंज कर लें। और ये बेल्ट इसका फ्री हो गया इसमें इसके एडजस्टर से, तो इसको बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकाल के मैं आपको इसकी वो दिखा देता हूँ कि बेल्ट में जो आवाज़ थी वो भी दिखा देता हूँ और इसमें जो फॉल्ट है वो भी दिखा देता हूँ। ये इसका जेन्युइन बेल्ट है, जो नया बेल्ट है वो हम डालेंगे। पहले हम इसको चेक कर लेते हैं दोनों को कि ये अब लेंथ इनकी चेक कर लेंगे। और ये देखें बेल्ट इसका कटा हुआ है, ऊपर से कट लगे हुए हैं, लेकिन पहले हम लेंथ चेक कर लेते हैं। लेंथ इसकी ठीक है, तकरीबन दोनों की बराबर है। तो ये ऊपर से इस बेल्ट को चेक करें। इसमें ये जो जगह जगह पे कट लगे हुए हैं इसकी लाइफ पूरी हो गई थी। ये चेंज करने का अब टाइम था, इस पर इसको चेंज करना चाहिए था। ये देखें इसमें ये कट देख लें। जब इस तरह के कट बन जाए बेल्ट को चेंज कर देना चाहिए, चाहे वो आवाज़ करे या ना करे। अब ये दूसरा बेल्ट हम फिट कर लेते हैं और पहले हम एडजस्टर को बेल्ट नीचे लगा लेते हैं मेन पुली पे। फिर साथ ही हम इस एडजस्टर को पीछे कर लेते हैं, दोबारा पुश करेंगे। इसी तरह 19 की चाबी डाल देंगे एडजस्टर पे और साथ फिर दोबारा पाना लगाएंगे इस पर, ताकि उसको आसानी से हम पीछे पुश कर सकें। ये पाना हमने इसके साथ लगा लिया और इसको पुश कर दिया, पुश करके पकड़ लिया। जो ही ये थोड़ा सा टाइम लेता है अपनी जगह पे, जगह छोड़ने पे, जो ही एडजस्टर अपनी जगह छोड़ देता है तो हम इसको बेल्ट ये इस तरह फिट कर लेते हैं। ये इसकी फ़िटिंग हो जाती है। बेल्ट की फ़िटिंग मुकम्मल हो गई है, ये देख लें इस तरह इसका राउंड आता है। और ये फ़िटिंग मुकम्मल करने के बाद हम इसको थोड़ा सा हाथ से राउंड दे देते हैं, बेल्ट को फ्री कर लेते हैं और ये होगी इसकी फ़िटिंग। इसके बाद हम ये इसमें जो चाबी डाली हुई है 19 नंबर की, इसको निकाल के और फिर गाड़ी हमने
स्टार्ट करने के लिए तक रेडी हो जाती है। चाबी हम अभी ये निकाल गए हैं, बेल्ट को सेट कर दिया है। बेल्ट की फिटिंग हो गई है मुकम्मल, गाड़ी स्टार्ट कर दी है। बाकी गाड़ी का साउंड वगैरह ठीक है। और ये इसमें बस था बेल्ट का वो था जो मैंने आपके साथ शेयर करना था। ये बेल्ट इसका चेंज कर दिया। इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।